क्या आपने दुनिया की सबसे बड़ी जहाज को देखा है? जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ पानी वाले अर्थात समुद्र वाले जहाज की। अगर आप बोलेंगे हाँ हमने देखा है, तो यहीं पर आप गलत हो जाते हैं। अगर आपने पानी में रहने वाली सबसे बड़ी जहाज को नहीं देखा, तो आज आप इस वीडियो के जरिए देख लीजिए। जी, समुद्र में रहने वाली एक विशालकाय मछली है जो जहाज को भी फेल कर देती है।